एक खरगोश अपने बिल में रहता था। पास ही एक जहरीला सांप था जो रोज उसके बच्चों को खाने की कोशिश करता। परेशान खरगोश मिट्टी खोदकर अपने बिल का रास्ता और गहरा बना लेता है और वहां कांटे डाल देता है। अब सांप जब अंदर घुसने आता है तो कांटों से जख्मी होकर भाग जाता है। लेकिन एक दिन एक बड़ा उल्लू आ जाता है और ऊपर से झपटकर खरगोश के बच्चों को उठा ले जाता है। खरगोश वापस लौटकर देखता है तो उसके बच्चे गायब मिलते हैं। वह दुखी होकर रो पड़ता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।